सो गाइस, इससे पहले कि हमारी जो आज की जो खास मेहमान है वो आए, उनसे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, किस किस ने मेरा गाना देखा? प्लीज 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 सच सच बताएं, बिकॉज आई एम सो एक्साइटेड. हम लोगों ने गाने के लिए बहुत मेहनत की थी. सो गाइस, लेट मी टेल यू समथिंग अबाउट द गेस्ट हु इज कमिंग एंड ज्वाइनिंग मी. आज मेरे साथ यहाँ इस लाइव में तीन गेस्ट होंगे और तीनों बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट शख्स हैं जो हीर में, जिनकी वजह से हीर गाना बना. सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो मेरे साथ होंगी वो हैं एना. शी इज़ इन लंडन एंड शी इज़ जॉइनिंग इन अ वाइल. एंड एना इज सच अ ब्यूटिफुल गर्ल एंड सच अ ब्यूटिफुल सोल गाइज. शी हेल्प मी सो मच इन दिस शूट. सो एना, लेट मी टेक यू टू माई सो ब्यूटिफुल. एना इज कमिंग एंड she is the heir of, and she is joining us from London. And hello, hello Anna, how are you? Hello. Nice to see you. Where are you going in car? I am in the car. Did you like the song? Yes, so much. So happy to see you again. And I'm truly excited. Like when I saw the video, it's absolutely amazing the way it works. I just want to say thank you so much for having me on this video. It was a pleasure working with you. You're such a talented, sweet singer I ever met. Thank you so much. Thank you. You are such an amazing person. And like, you know, believe me, we have created so many music videos, but creating this video was such an amazing experience. You and especially Aisha, she was such a... She is a divine girl, like, you know, she helped us so many ways. And believe me, Anna, you guys are so good human being and so good soul. God bless you. And I hope you will get lots of movies and lots of music videos now from India. Guys who are watching here, all my friends, she's Anna and she's in London. If you are doing any project, like, you know, you can sign her, you can cast her for your video, your movie. And I'll post this video on my YouTube and Facebook also, Anna. I'll tag you. And I hope you will get lots of good work and good Thank energy, you. Good vibe from India. Thank you so much, Harry. So now it's your turn to say something about the song and about your experience about the song. It's a very touching song. And the way we work on it, we had so much experience doing things. And in terms of location as well, in terms of how you work with people, you know. Thank you to all of people who help us to do this, and also Aisha, who helped us to do a good makeup and the costumes, finding the right, you know. Just want to say thank you very much to all of you. Yeah, it was amazing experience we had in UK, in London. Yeah, lots of people are asking me here, like, you know, you're here, why don't she's changing the clothes? She's only wearing the one clothes. I know. So I told them, like, you know, now I think you can explain them why you are not changing the clothes. Now clear the thing. It's traditional Indian costume. So you're thinking about me as a, you know, the way you think about the lady. So it all comes to the memory. It all comes with the person you saw in this outfit. And that's it, you know? Like when you meet someone, you remember in this outfit, these eyes, the skin, you know, everything about the person. So that's, I guess, what it is. We haven't changed the outfit because you remember that person in this outfit. Yes, and like, you know, I want to tell our audience that, like, you know, Anna was wearing so many, most of the costume were Western. So, like, you know, I really wanted her to wear this amazing costume, the Indian costume, because bhaiya, wo to hame Hindi wali chahiye. Sorry, Anna, I'm using some Hindi. But, like, That's you know, okay. I really want to thank you from the bottom of my heart. Okay, I can't hear you.
चलो जी, तो क्विकली मैं आपको बता देता हूँ जो मुद्दा जिसके लिए मैं आज इंस्टाग्राम पे लाइव आया हूँ कि आज हमारा जो गाना रिलीज हुआ है उस गाने का नाम है हीर. थैंक यू अक्षित भैया. और आजकल क्या होता है, जो म्यूजिक का जो सीन है वो ये है कि पहले आप गाना बनाओ, फिर गाने का वीडियो बनाओ, फिर गाने का ऑडियो रिलीज करना होता है, फिर उसके बाद में ऑडियो रिलीज करने के बाद वीडियो होता है. वीडियो को भी जब आप अपलोड करते हो उसके बाद भी सिर्फ पैसे लगते ही जाते हैं. सो गाइस, नाउ लाइक यू नो, आई रियली वांटेड टू डू समथिंग डिफरेंट फ्रॉम व्हाटएवर इज हैपनिंग. ये गाना हमने हीर जो बनाया है, आई एम श्योर आप सभी को पसंद आया होगा. थैंक यू सो मच दिव्या जी, आई एम सो ग्लैड यू आर हियर. एंड ये गाना हमने बनाया, और जब ये बनाया मैंने, अनिकेत ने और चैतन्य ब्रो ने इसका पूरा सारा अरेंजमेंट किया, तब हमको बड़ी होप थी कि यार ये मेलोडी बहुत अच्छी है. एक्चुअली दिस इज अ फोक, बहुत सारे लोगों ने इसको किया, तो अनिकेत ने इसको रिक्रिएट किया. व्हाट इज द स्टोरी बिहाइंड हीर स्टोरी, वो अनिकेत बताएंगे अभी मेरे साथ लाइन पे आने वाले हूँ. सो और ये अच्छा हुआ आपने पूछ लिया ये स्टोरी. अनिकेत ब्रो, इफ यू आर लिसनिंग मी ना, यू हैव टू कम नाउ. Can you join Aniket? Can you come right now? So what I'll do, let me tell everybody what is the story behind the song. Let me connect you here. Yahan se jaate hai na? Nahi, yahan se lete hai hum Mr. Aniket ko humare saath. Aniket ji, ye rahe send request. To Aniket bhaiya, aap aaye. और फिर अपनी जबानी बताएं कि इस गाने के पीछे स्टोरी क्या थी. तो से आ गए कैसे भैया? तो गाइस, ये जो खूबसूरत चेहरा आप देख रहे हैं, इनका नाम है मिस्टर अनिकेत शुक्ला, और इनके दर्जन भर गाने मेरे ख्याल से आज रिलीज हुए होंगे, और दो दर्जन पिछले हफ्ते रिलीज. आई एम सो हैप्पी फॉर यू ब्रो. थैंक यू, सच ब्रिलियंट वर्क. एंड गाइज, मिलियन मिलियन व्यूज है इनके गानों पे. ये खुद बहुत अच्छे सिंगर है, मेरे भाई है बहुत अच्छे. और बस अब मैं चुप हो जाता हूँ. नाउ यू हैव टू टेल, समबडी वाज आस्किंग व्हाट इज द स्टोरी बिहाइंड द सॉन्ग. स्टोरी भैया ये थी कि लाइक दिस इज द फर्स्ट सॉन्ग दैट आई एवर मेड इन माई लाइफ. दिस वॉज द फर्स्ट सॉन्ग एंड द मेलोडी आई जस्ट गॉट फ्रॉम लाइक आई वेंट टू अ मैरिज और समथिंग. एंड वहाँ पे चिमटे में ये गाना गाने की धुन थी, जो हुक है इसका, जो हुक है, तो मुझे वो बड़ी कैची लगी. तो उसको मैंने, वो उधर कुछ अलग ही गा रहे थे पंजाबी में, बहुत ठेठ पंजाबी थी, तो मैंने उसको सिंपल कर दी. लाइक बना राजा फेरा मैं सारी दुनिया कि मैनू मेरी हीर ना मिली. तो मैं गुनगुनाने लगा. मैं था 9th-10th क्लास में था, तो अभी से 4-5 साल 6 साल पहले की बात है. तो मैं वो गाना गुनगुनाने लगा, और फिर हिंदी के पेपर, हिंदी के पीरियड में मैं बोर हुआ करता था, मुझे बहुत बोर लगता था. लेकिन आज मैं राइट लिखता हूँ हिंदी, तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ उन टीचर का जो सिखाया मुझे जो भी. तो उनके उनके पीरियड में मैं बोर हो रहा था, और फिर मैंने उनके पीरियड में पीछे बैठे गाना लिख दिया, ये कि बना राजा फिरा मैं पूरी दुनिया ते मैनू मेरी हीर ना मिली, लिखा हत्ता विचो भी नाम उसदा ते मैनू मेरी हीर ना मिली. एंड दैट डे किसी लड़की ने मेरे हाथ पे नाम लिखा था उस अपना, तो ये लाइन आ गई थी कि लिखा हत्ता विचो भी नाम उसदा ते मैनू मेरी हीर ना मिली. और फिर वो अटक सा गया, ब्लॉकेज हो गया. उसके बाद काफी दिनों तक मशक्कत होती रही कि अब क्या होगा, अब क्या करना है आगे, क्योंकि वो पहली चीज थी, एक्सपीरियंस था नहीं कुछ कि क्या करना है कैसे करना है. उसके बाद अंतरा आया कि लाइक दुआओं ते मेरे बस दी सपने ते मैनू मिल दी सच में कभी ता आई ना, रब्बा मेरे हीर मिला दे फिर अब तक जिया ना जाए ना. तो बस वही छोटी सी प्यारी स्टोरी बन गई और वो गाना बन गया. और उस टाइम पे मैंने अपने छोटे से कानपुर के एक लोकल स्टूडियो में उसको रिकॉर्ड किया, उसका स्क्रैच बनाया, और वो ही ये ही गाना है जिसकी वजह से लाइक आई गॉट द अपॉर्चुनिटी टू वर्क विद अंकित भैया एज अ असिस्टेंट. बहुत लाइक मैंने उनको शुरुआत वहीं से की थी. फिर आई वर्क विद प्रतीक भाई एज अ असिस्टेंट, एंड नाउ आई एम वर्किंग लाइक सोलो एज अ म्यूजिक कंपोजर एज अ सिंगर. सो लाइक इस गाने ने बहुत चेंज किया मेरी जिंदगी को, तो और दिल से बनाया था गाना, तो आप सबको पसंद जरूर आएगा. इतने बड़े-बड़े सिंगर के साथ तुमने काम किया, तो फिर ये गाना गवाया इतने छोटे सिंगर से क्यों यार? एक्चुअली होता ही ये है कि मतलब मैं बताता हूँ, जो
तो बड़ा आदमी होता है उसकी सबसे बड़ी पहचान होती है अपने आप को छोटा बोलता है। ये सब आए गए हैं भैया, आप यहाँ पे हो और बैठे हो और बैठे रहोगे, कहीं नहीं जाओगे, समझ रहे हो। और मैं ब्रो, बता आई एम देता सो हूँ, लाइक जो मतलब जो जितनी बड़ी शख्सियत होगी वो उतनी ज्यादा जमीन पे होगी, और जो जितना ज्यादा होगा उतनी जल्दी नीचे आने वाला होगा। तो वही बात है कि लाइक अपनी धरातल पर रहना चाहिए। नहीं, मैं तो हम लोग तो ब्रो द वे लाइक यू नो वी मीट, हम लोग जिस दिन मिले पहले दिन और जिस दिन तो गाना सुनाया, एंड सच बोलूं तो मुझे ऐसा लगा था जैसे जैसे कोई बहुत बहुत अच्छी चीज मिल जाए आपको और आपको छोड़ने का दिल ना करे ना कि यार नहीं यार अब तो ये चीज मुझे मिल जाए। तो ये गाने से मुझे ऐसा प्यार हो गया था द मोमेंट यू लाइक यू नो यू एंड अच्छी बात ये है कि लाइक विद दिस वर्जन, एंड मे बी मुझे वो डायरेक्टर का कॉल भी आया कि लाइक मुझे एक वर्जन और करते हैं भाई, इन्हीं सिंगर से करवाएंगे अपन। तो मैंने कहा जरूर पक्का, एंड सो मे बी अगर चीजें सही बैठी तो एक अच्छी वेब सीरीज में हम लोग का ये गाना दिखेगा अभी शायद 1-2 महीने में। Fantastic. नहीं, थैंक यू सो मच। देखिए मेरे दोस्त हैं वो भी तारीफ कर रहे हैं हमारे साथ, दिव्या जी हैं और मीना कुमारी पटेल जी हैं, थैंक यू सो मच मीना जी, प्रियंका जी हैं, दिव्या जी, शुभम है, तो सब लोग नाउ लाइक यू नो मैं एक बात बोलना चाहता हूँ अनिकेत भाई सब लोगों को जो भी जी है भैया, कि गाइस वी विल नॉट डू एनी पेड प्रमोशन फॉर दिस सॉन्ग। यस मेरी आवाज यस आ रही यस है? अच्छा, सो यस यस वी विल लेकिन थोड़ा नॉट सा डू ग्लिच, वो थोड़ी देर बाद आ रही। पेड। अभी ठीक है? हाँ हेलो अब ठीक है, हेलो, अभी ठीक है ना? अब ये क्या ठीक। नेटवर्क ना कभी ऐसा चल जाता है तो हाँ, जाता है। बहुत प्रॉब्लम दे रहा है। तो जब भी मैं मुद्दे की बात करता हूँ ना, पता नहीं क्या हो जाता है, नेटवर्क अब साथ ही छोड़ देता है। मेरे ख्याल से पता चल जाता है पैसे नहीं लगाने वाले तो इनका नेटवर्क बंद करो। इसको भी भाई भाई पैसे नहीं देगा, हटाओ उसको। गाइस सो लाइक यू नो व्हाट आई वांट टू टेल यू कि इस गाने में हम लोग बिल्कुल भी प्रमोशन में गाइस पैसे नहीं लगाने वाले हैं। मेरा मैं दिल से चाहता भी लोग इस वक्त मेरे साथ हैं, जो भी लोग बाद में देखेंगे, प्लीज आकाश भाई हमारे साथ जिन्होंने फ्लूट बजाया ना लाइव, वो भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आकाश भाई यू प्लेड सो वंडरफुल। Can you hear me, everybody? Can you tell me? भैया Can आप you एक बारी hear फिर से me? कनेक्ट, आप एक बारी फिर से कनेक्ट करो, हाँ थोड़ा सा मैं प्रॉब्लम है। guys, again the last try with the network. मुद्दे की बात यह है कि जो हीर गाना है इस पे वी आर नॉट डूइंग एनी काइंड ऑफ मनी प्रमोशन, सो वी आर नॉट डूइंग एनी पेड प्रमोशन। आई रिक्वेस्ट एवरीबडी हु इज वॉचिंग, जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं, प्लीज प्लीज शेयर आवर सॉन्ग, एंड आप शेयर करेंगे सो ये गाना आगे बढ़ेगा। एंड हम लोगों ने बहुत मेहनत की अनिकेत ने, एंड अब जो पर्सन आ रहे हैं, यू स्टार्टेड सिंगिंग एंड आई सेल थ्रू योर सोलफुल वॉइस, थैंक यू दिव्या जी, नमस्ते। सो दिव्या इज माई वेरी गुड फ्रेंड गाइज एंड शी इज अमेजिंग सोल। रजत भाई, एवरीबॉडी थैंक यू सो मच। सो अगेन आई एम टेलिंग यू दैट प्लीज सपोर्ट अवर सॉन्ग, एंड आप लोग शेयर करेंगे तो हमारा गाना आगे बढ़ेगा और हम लोग और गाने बना पाएंगे। सो नाउ द पर्सन इज कमिंग हु क्रिएटेड दिस ब्यूटिफुल अमेजिंग अरेंजमेंट फॉर द सॉन्ग, ही इज माई डियर ब्रदर, अमेजिंग गिटारिस्ट, अमेजिंग कंपोजर एंड सुपर टैलेंटेड पर्सन, मिस्टर चैतन्या वाइटकर। मिस्टर चैतन्या जी आप आ जाइए जल्दी से, एंड ही इज माई गिटारिस्ट। इन्होंने मेरे लिए बहुत सारे गाने बनाए और एक गाना तो ऐसा बनाया जो कि जिसने कमाल कर दिया, और उस गाने ने आसाम में वो गाना सुपरहिट हो गया, टुक देखी मुर्गा। एंड पहला गाना जिसको हेलो ब्रो, हेलो, कैसे हो कैसे हो। हाँ सो गाइस दिस गाय जिनको आप देख रहे हैं मिस्टर चैतन्या, ही इज अ He is not a musician, he is a magician.
अरे थैंक यू सो मच गाइस लेट मी टेल यू ही इज द सोल ऑफ द सॉन्ग. मतलब पहले हमारे साथ एना आई, बहुत खूबसूरत है वो. उसके बाद हमारे साथ अनिकेत भाई आए जिन्होंने गाना बनाया पूरा ब्यूटीफुली. बट दिस गाय हैज पुट द सोल इन द सॉन्ग गाइस. थैंक यू सो मच. एंड द वे यू क्रिएटेड, थैंक यू सो मच दैट्स सो गुड. लाइक यू नो ऑल द ट्रैक्स. थैंक यू सो मच भाई I would like to thank you for, you know, always trusting in like a budding producer like me. You know, बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है उससे कि you know अच्छा हम कर सकते हैं, बड़े स्केल पे भी काम कर सकते हैं. So thank you so much because बहुत motivated हो जाता हूँ मैं, you know, when you like call and अच्छा ये produce करना है, because that's a big thing for me. Because by profession I'm a guitar player, but as a producer सिर्फ आप मुझे बोलते हो. So thank you so much. मैं समझता हूँ जिन्होंने भी वो गाने सुने होंगे ना, जिन्होंने भी टुक दिखी मुर्गा सुना है या जिन्होंने भी ननी सी गुड़िया सुना होगा, और अब ये हीर जिसने भी सुना होगा वो सच आएगा योर पोटेंशियल. यू क्रिएट तुम जो गाना जो बनाते हो या जो भी गिटार से उसके अंदर जो जान डालते हो ना, आई जस्ट लव दैट. बीइंग अ म्यूजिशियन, मैंने भी जो तो ये समझ में आ गया मुझे. मेरे भाई मेरे दोस्त अक्षत ने मुझे बताया है कि द मोमेंट आई विल एड समवन इन दिस लाइफ माय लाइफ विल बी डिस्ट्रॉयड. लेकिन उसका भी एक तरीका है कि मैं किसी को ऐड कर सकता हूँ और मेरा लाइफ चलता रहेगा. देखो कैसे ऐड कर सकता हूँ. कम सो नित्या इज हियर एंड गाइस शी वांट टू सिंग फ्यू लाइंस ऑफ अवर न्यू सॉन्ग हियर. मेरा राजा फिरा मैं सारी दुनिया के, मैनू मेरी हीर ना मिली. लिखा हत्था विचो भी नाम उसदा के मैनू मेरी हीर ना मिली. बहुत पकाया मैंने चावल को दूध में मिला के, लेकिन मुझे मेरी खीर ना मिली. सो गाइस थैंक यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड प्लीज शेयर अवर सॉन्ग हीर. एंड और क्या ज्यादा बोलूं, जो हमारे सबसे अजीज जो लोग थे जिनके साथ मैंने गाना बनाया है, एना अनिकेत एंड चैतन्या, दे ऑल वर देयर इन लाइव. बहुत डिस्टर्ब हो रहा था बट चलो जैसा भी हुआ हम लोग उनसे बात कर पाए. एंड थैंक यू सो मच. अभी जो दौर है इस दौर में बहुत सारे गाने, बहुत सारा म्यूजिक बना, बहुत सारा प्रमोशन भी हुआ, लेकिन ये जो गाना है हीर, इसमें हम लोगों ने कोई भी मनी नहीं लगाई है. सो दिस इज़ अ खालिस बिल्कुल साफ सच्चा ऑर्गेनिक व्यूज़ वाला गाना होगा. एंड आई एम श्योर यू ऑल विल शेयर दिस सॉन्ग एंड दिस सॉन्ग विल रीच टू द डेस्टिनेशन. बिकॉज बहुत मेहनत लगती है हम लोग जब गाने का ऑडियो वीडियो सब चीज़ें बनाते हैं, मेहनत लगती है. नित्या भी शूटिंग करती है, नित्या को पता है शूट में कितना ज़्यादा मेहनत का काम होता है. सो थैंक यू सो मच एवरी वन फॉर बींग देयर. अक्षित भाई, ज्योति बुआ भी है, वाओ. और अंजू मल्होत्रा जी, कुमार, विनीत सोनी जी, प्रखर भाई और आप सभी, पूजा मासी भी हैं, वाव. आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया. प्लीज शेयर अवर सॉन्ग हीर. एंड गीतिका जी थैंक यू. एंड बस ज़्यादा क्या बोले, हैव अ नाइस इवनिंग एंड गुड नाइट. प्लीज टेक माय नेम गीतिका चिबोलू जी. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विथ अस. एंड Thank you, everybody. Bye-bye. Bye-bye. Bye.